They were brothers. Blood. They were twins as well. Gangster princes of the city they meant to conquer. हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो इंस्टाग्राम पे अभी के टाइम पे कुछ इस तरह का जो वीडियो है और ट्रेंड कर रहे हैं, जो कि आपने देखा ही होगा। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप भी कैसे इस तरह की वीडियो को एडिट कर सकते हो। तो अगर आप भी इस तरह की वीडियो को एडिट करना चाहते हो तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से जरूर देखिएगा, ताकि आप अच्छे से समझ पाए। ओके गाइस, तो फिर चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो गाइस। तो इस तरह की वीडियो को एडिटिंग करने के लिए आपको चाहिए कैपकट एप्लीकेशन। तो अगर आपके पास ये वाली ऐप नहीं है तो आप इसे मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो कि वहाँ पे मैंने ऑलरेडी इस वाली ऐप को अपलोड किया होगा। लेकिन आपको इस वाली ऐप को ओपन करने के लिए आपको कोई भी वीपीएन को कनेक्ट करना होगा। ओके, तो फिर चलिए हम इस टर्बो वीपीएन को कनेक्ट कर लेते। ओके, तो आपको कोई भी वीपीएन को कनेक्ट कर लेना। ओके, तो आपको वीपीएन को कनेक्ट करने के बाद आपको कैपकट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। ओके, तो ऐप में आ जाने के बाद आपको प्लस वाले आइकन पर टैप करना है और आपको सबसे पहले आपको वो वाले वीडियो को ओपन कर लेना है जिसको हमने इंस्टाग्राम से डाउनलोड किया था। ओके, तो आपको इस वीडियो को जो लिंक है वो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो वहाँ से आपको इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। अगर आप चाहें तो आप इस वीडियो को डायरेक्टली भी डाउनलोड कर सकते हो। ओके, मैं इस वीडियो को अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। ओके, वहाँ से आपको इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना। ओके, तो आपको इस वीडियो पर टैप करना है और आपको इसे एडिट कर लेना। ओके, तो आपको वीडियो को एडिट करने के बाद आपको आगे जाना। ओके, तो आपको कुछ यहाँ तक आ जाना। ओके, तो आपको यहाँ तक आ जाने के बाद आपको इस वीडियो पे टैप करना है और आपको इस वीडियो को स्पीड कर लेना। स्पीड करने के बाद आपको इसका जो आगे वाला जो पार्ट होके आपको उसे डिलीट कर लेना है। तो ये करने के बाद आपको इस ऐप का जो ब्लैक पार्ट होके आपको इसे भी डिलीट कर लेना। तो डिलीट करने के बाद आपको इस वीडियो पे टैप करना है और आपको स्लाइड करना है और ये जो क्रॉप वाला जो आइकन है आपको इस क्रॉप वाले आइकन पे टैप करना है। वापस से क्रॉप पे टैप करना है और आपको इसे यहाँ पे इतना सा क्रॉप कर लेना। तो उसके बाद आपको इसे डन कर लेना है, बैक कर लेना है, बैक कर लेना है और आपको चले जाना है इस रेशियो पे। ओके, तो आपको इसका रेशियो कर लेना है 9.60। ओके, तो ये करने के बाद आपको बैक कर लेना है, बैक कर लेना है और आपको इस वीडियो को यहाँ पे इतना सा रख लेना। ओके, तो ये करने के बाद आपको सबसे आगे आ जाना। ओके, तो आपको आगे आ जाने के बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पे टैप करना है। तो अब आपको उस वीडियो को ओपन कर लेना है जिस वीडियो पे आप इस तरह के वीडियो को एडिट करना चाहते हो। ओके, तो फिर चले हम यहाँ पे इस वीडियो को ले लेते हैं। तो वीडियो को लेने के बाद आपको सबसे आगे चले जाना। ओके, और आपको इन सभी वीडियो को म्यूट कर लेना है। तो ये करने के बाद आपको इस ऑडियो वाले आइकन पर टैप करना है। आप नीचे देख सकते हो कि ये जो ऑडियो वाला जो आइकन है आपको इस पर टैप करना है, एक्सेप्ट पे टैप करना है और आपको वापस से उसी वाले वीडियो पर टैप करना होगा जिसको हमने इंस्टाग्राम से डाउनलोड किया था। ओके, तो आपको इस वीडियो पर टैप करने के बाद आपको इसका कर लेना है इंपोर्ट साउंड ओनली। तो आप देख सकते हो कि हमारा ऑडियो यहाँ पे ओपन हो चुका। ओके, तो अब आपको इस ऑडियो पे टैप करना है और आपको चले जाना है बीट पे। तो आप ये जो देख सकते हो ऑटो जनरेट। ओके, तो आपको इस वाले एरो को ऑन कर लेना। ओके, तो आपको इसे ऑन करने के बाद आपको बीट 1 पे टैप करना है और इसे टैप करने के बाद आपको इसे डन कर लेना। ओके, तो अब आपको आगे चले जाना। ओके, तो आपको ये जो बीच में जो माइनस वाला जो आइकन है आपको इस पर टैप करना है। तो आपको यहाँ पर आ जाने के बाद आपको चले जाना है इस लाइट वाले टेक्स्ट पे। ये जो फ्रूट लाइट वाले जो एनिमेशन के आपको इस पर टैप करके आपको इसे एप्लाई कर देना। ओके, तो ये हमारा जो वीडियो के आपको इस पर टैप करना है, एनिमेशन में जाना है और यहाँ पे आपको बहुत सारी आपको शेक इफेक्ट आपको शो करेगी। ओके, तो आपको इनमें से आपको जो भी अच्छा लगे उसको आप एप्लाई कर सकते हो। ओके, आपको इसकी जो स्पीड होके आपको इसे थोड़ा बढ़ा लेना। ओके, तो आपको एनिमेशन को ऐड करने के बाद आपको इसे डन कर लेना है। तो अब आपको जहाँ पे हमने जो डॉट लगाए होके ये जो येलो डॉट होके आपको इस पर टैप करना है और आपको इस वीडियो को स्पीड करना। ओके, तो जहाँ जहाँ ये जो येलो डॉट होके आपको वहाँ पे जाने के बाद आपको इस वीडियो को स्पीड कर लेना। ओके, तो ये आगे भी एक येलो डॉट होके तो आपको इस पर चले जाना है और आपको इस वीडियो को स्पीड कर लेना। ओके, तो वीडियो को स्पीड करने के बाद आपको इस सेकंड वाले वीडियो पे आ जाना। ओके, और आपको इस पर टैप करना है, एनिमेशन पे टैप करना है। आप चाहे तो आप इन शेक इफेक्ट को भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको इसे अप्लाई नहीं करना तो आपको कॉम्बो में चले जाएं तो आप इनमें से भी इन वाली एनिमेशन को अप्लाई कर सकते हो। ओके, तो फिर चलिए यहाँ पे हम इसी वाली एनिमेशन को ले लेते हैं। ओके, तो एनिमेशन को ऐड करने के बाद आपको इसे डन कर लेना है और आपको चले जाना है आगे वाले वीडियो पे। आपको इस वीडियो पे टैप करना है, एनिमेशन में जाना है, कॉम्बो पे जाना है और यहाँ पे भी चलिए हम इस वाली एनिमेशन को ले लेते हैं। ओके, तो आपको इस वाली एनिमेशन को लेने के बाद आपको डन कर लेना है। आपको आगे वाले वीडियो पे चले जाना है, टैप करना है, एनिमेशन में जाना है और आपको यहाँ पर भी अपने हिसाब से आपको कोई भी एनिमेशन को ले लेना। ओके, तो आपको इसे लेने के बाद आपको इसे डन कर लेना। ओके,
तो डन करने के बाद यहाँ पे हमारा जो वीडियो है यहाँ पे पूरी तरह से एडिट हो चुका है। ओके, अगर आप चाहें तो आप यहाँ पे और भी एडिटिंग कर सकते हो। ओके, ये जो बीच में जो माइनस का जो आइकन के आप उनमें जाके आप वापस से इस लाइट वाली इफेक्ट को भी आप एप्लाई कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हम ऐड नहीं करते। ओके, हम इसे ऐसे ही रख लेते हैं। ओके, ये करने के बाद आपको चले जाना है इस इफेक्ट वाले आइकन पे और आपको यहाँ पे भी बहुत सारी आपको इफेक्ट आपको शो करेगी। तो आपको इनमें से भी आपको जो भी अच्छे लगे आप इसे भी एप्लाई कर सकते हो। ओके, अगर आप चाहे इस ब्लर वाले इफेक्ट को ऐड करना है तो आप इस वाले ब्लर वाले इफेक्ट को भी ऐड कर सकते हो। ओके, तो आपको इसे डन करने के बाद आपको आगे वाले वीडियो पे चले जाना। तो आपको इस वाले इफेक्ट को सबसे पहले वाले वीडियो पे रख लेना। ओके, तो अब आपको सेकंड वाले वीडियो पे आ जाना है और आपको वापस से वीडियो इफेक्ट या बॉडी इफेक्ट पे आपको चले जाएंगे। तो यहाँ पे चलिए हम बॉडी इफेक्ट को अप्लाई करते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम इस वाले इफेक्ट को ले लेते हैं। ओके, तो आपको अपने हिसाब से आपको जो भी इफेक्ट आपको अच्छी लगी आपको उसे ले लेना। ओके, तो आपको वापस से आपको आगे चले जाना है। ओके, और आपको चले जाना है वीडियो इफेक्ट पे। तो आपको आगे जाना है और यहाँ पे भी आपको बहुत सारी आपको इफेक्ट शो करेगी। ओके, तो आपको इनमें से आपको जो भी लेने उसे आप ले सकते हो। ओके, तो आपको सबसे लास्ट वाले वीडियो पे आ जाना है और आपको वापस से चले जाना है वीडियो इफेक्ट में। तो यहाँ पे भी चलिए मैं कोई भी इफेक्ट को ले लेता हूँ। ओके, तो आपको इफेक्ट को लेने के बाद आपको इसे डन कर लें। तो यहाँ पे हमारा जो वीडियो यहाँ पे पूरी तरह से एडिट हो चुका है। ओके, तो फिर चलिए हम वीडियो को एक बार प्ले करके दिखा देते हैं। ओके, They were brothers, but bound by more than blood. They were twins as well, counterparts, gangster princes of the city they meant to conquer. Mr. Bombastic, bomba fantasta. Con el pastis misis omet som gasta. Risot malo claro por chocos gakstan. Bobsminda kaswa, arquinda rakstan. तो आपको वीडियो को एडिट करने के बाद आपको इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो फिर चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर गाइस।